हेलो गाइस, तो आज हमारे पास आया है डेल का डेस्कटॉप पीसी। कस्टमर बोल रहा था कि स्पीड बहुत स्लो हो रही है पीसी की, तो उनको हमने रिकमेंड किया है एसएसडी हार्ड डिस्क के लिए। तो वो बोल रहे हैं कि इंस्टॉल कर दीजिए। तो आज हम एसएसडी इंस्टॉल करेंगे और आपको भी दिखाएंगे। तो चलते हैं। सबसे पहले हार्ड डिस्क की बात करते हैं। तो हमारे पास है 512 GB की एसएसडी हार्ड डिस्क। तो इसको हम इंस्टॉल करेंगे डेस्कटॉप पीसी में। तो चलिए शुरू करते हैं। तो इसको हम अनबॉक्सिंग करेंगे पहले। तो ये आ गई है हमारी एसएसडी हार्ड ड्राइव। अभी हम इसमें ओएस इंस्टॉल करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो डेस्कटॉप को पहले हम इसको ओपन करेंगे। उसका पूरा खोलना पड़ता है इसके लिए, क्योंकि उसके अंदर पुरानी हार्ड डिस्क है, वो मोटराइज है वाली। तो उसको हम पहले निकाल देंगे। अभी भी नहीं निकलेगा, ये खोलना पड़ेगा। तो यहाँ से हार्ड डिस्क को हम निकाल देते हैं। तो ये है वो पुरानी हार्ड डिस्क जो मोटराइज रहती है। अभी उसमें हम फिट करेंगे ये वाली हार्ड डिस्क। स्टॉप पे चला। तो ये विंडोज 10 की पेन ड्राइव बूटेबल हम बना रहे हैं। जैसे ही विंडोज 10 की पेन ड्राइव बन जाएगी, हम बूट कराएंगे और फॉर्मेट करेंगे। हम यहाँ से बूट कराएंगे F12 से। यहाँ से हम इस पर बूट कराएंगे पेन ड्राइव पे। यहाँ से शुरू हो चुका है हमारा इंस्टॉलेशन। यहाँ से आगे जाएंगे नेक्स्ट, इंस्टॉल नाउ। यहाँ से इसको सेट करेंगे, जाएंगे नेक्स्ट पे इंस्टॉलेशन। यहाँ पे आ चुके हैं हमारे सारे पार्टीशन। हम सब कुछ डिलीट कर देंगे। यहाँ से हम न्यू पार्टीशन क्रिएट करेंगे। तो हमने ये सी ड्राइव रखा है छोटा, तो इसको हम फॉर्मेट करेंगे और एक पार्टीशन को क्रिएट करेंगे। यहाँ से अप्लाई, और यहाँ से ये रहेगा हमारा सी ड्राइव। इसको नेक्स्ट कर देंगे। ये हो चुका है हमारा इंस्टॉलेशन स्टार्ट। ऑलमोस्ट अपना पीसी में ओएस इंस्टॉल हो चुका है।
ये हमारे पीसी की स्पीड पर डिपेंडेंट करेगा। फिर से स्टार्ट होगा यहाँ से। ये हो गया है। यहाँ से हम इसको सिलेक्ट करेंगे, इंडिया, यस, इंग्लिश इंडिया कर देंगे। स्किप कर सकते हैं यहाँ से। हम ये करेंगे कंटिन्यू सेटअप। यहाँ पे हम लिख देंगे डेल। आगे जाएंगे, नेक्स्ट एक्सेप्ट कर देंगे। तो हमारा विंडोज इंस्टॉल हो चुका है। ये रेडी हो चुका है हमारा विंडोज।